हाँ भाई बच्चों लोगों सही लग रही है बाइक? कैसी लग रही है? अच्छी लग रही है। क्या भाई? यार ये वो है, प्रसाद चढ़ाया था ना तो पंडित जी ने मिठाई लगा दी यहाँ पे। भाई चले बाइक में यार तेल डलवा लो। दे छोटू स्टार्ट कर कर कैसे? कर कर वो तो देख कैसे होगी। नहीं रेस नहीं देनी, स्टार्ट कर। इससे कर, इससे नीचे कर, नीचे। हाँ कर कर। भैया एक बार तेजी में जाना। एक बार तेजी में आवाज निकाल। बच्चों की वेज तेजी में जाना भैया। भाई अभी मैं जाता हूँ इसमें तेल डलवाने। तेल भी इसमें थोड़ा अच्छा डलवाना पड़ता है, E5 या E10। तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? वेलकम बैक टू ए अनदर ब्यूटीफुल डे। ये क्या जाम है क्या? तो भाई बाइक में तेल ऑलमोस्ट 1 पॉइंट रह गया। मैंने सोचा चल यार आज ऑफिस की छुट्टी करिए तो मैं पेट्रोल डलवा रहा हूँ। तो मैं जा रहा हूँ भाई लक्ष्मी नगर, सॉरी प्रीत विहार। मौसम भाई हवा अच्छी चल रही है, धूप भी कैडी निकल रही है। बस कोई पुलिस वाले सर ना मिल जाए। जेब में पैसे भी नहीं है देने के लिए, क्योंकि मैं तो कार्ड लेके आया हूँ, कार्ड से ही फिल अप कराऊंगा। बाकी भाई जब शरीर पे पसीने आ रहे होते हैं और जो हवा लगती है ना, वो क्या आनंद आता है यार। हाय हाय धूप में आ गया, वैसे ही हाथ पैर काले हो रखे हैं साले, और हो जाएंगे। भाई गर्मी तो है यार अच्छी खासी। बाइक का टेम्परेचर है और अब 80 डिग्री है। चलो और से तो अच्छा ही है। तो भाई लगे हाथ ना मैं इसका माइलेज टेस्ट भी कर दूंगा। मैंने कभी किया नहीं वैसे तो। स्पोर्ट्स बाइक में और सॉरी सुपर बाइक में क्या ही एवरेज निकलेगी यार। लेकिन जब अब पेट्रोल फ्यूल अप करा रहा हूँ, बिल्कुल टॉप अप कराऊँगा, उसके बाद दोबारा टॉप अप कराऊँगा। फिर आपको भी मतलब आराम से 60-70 किलोमीटर चलाने के बाद भी देखूँगा मतलब क्या इसकी एवरेज आती है। वैसे तो मुझे इतनी चुभ नहीं रही, सही लग रही है भाई इसकी एवरेज देखा जाए तो। एक तो भाई ईस्ट दिल्ली में तो तुम्हें पता ही है भाई कितना बुरा हाल है ट्रैफिक का। बैंड बजी रहती है पूरे ट्रैफिक की। एक देखो बम्पर टू बम्पर ब्रेक। और क्या टाइम हो रहा है इस घड़ी में? हो रहे हैं 1:30, तो यानी कि 12:30 हो रहे होंगे। जैसे कि आपने लास्ट वीडियो में देखा था ये 1 घंटा आगे। लो भाई बाइक हीट होने लग गई। अबे अभी तो 10 मिनट नहीं हुए यार। 10 मिनट में भाई बाइक ये लगा लो मेरे को हीट फील हो रही है, हीटिंग फील हो रही है मेरी बाइक में। भाई फील तो है भाई, दुनिया देखती है। सुपर बाइक ले लो और भाई एक प्लस पॉइंट भाई दुनिया देखती है भाई। वो तो मैंने इसमें 360 कैमरा नहीं लगवा रखा, वरना आपको और पता लग जाए। रिएक्शन वीडियो में भी जब लेने लग जाऊँगा तब पता लगेगा भाई। हाँ मतलब रिएक्शन किस पर्पज़ से आता भाई, जो बाइक में एग्जॉस्ट लगा हुआ है। बेशक इसमें भाई स्लिप ऑन डला हुआ है, फुल सिस्टम नहीं है, लेकिन बहुत अच्छा है। और इसका कोल्ड स्टार्ट भाई साहब नेक्स्ट लेवल कोल्ड स्टार्ट है। वो तो बच्चों ने कोल्ड स्टार्ट ख़राब कर दिया यार, वो एकदम रेस दे दी ना उन्होंने, इस चक्कर में इसका कोल्ड स्टार्ट ख़राब हो गया। वरना वीडियो में वो भी कोल्ड स्टार्ट भी ऐड ऑन करता मैं, लेकिन वो हुआ नहीं प्रॉपर जिस तरीके से मैं चाह रहा था। और यार फिर धूप आ गई यार। यार जब भी मैं वाइज़र नीचे कर लेता हूँ ना भाई बिल्कुल ब्लैक हो जाता है यार। मुझे लगता है अपने हेलमेट का वाइज़र चेंज कराना पड़ेगा।
इतनी तेज नहीं भगानी, रिश्तेदार देखेंगे। देखा, मैंने बोला था ना भाई, पुलिस वाले खड़े रहते हैं जगह जगह पे। वो तो मैं जाम में आता ना तो भाई वो डेफिनेटली मेरे को हाथ दे देते। और भाई जो फ्लाईओवर के नीचे साउंड आती है भाई, वो तो बस पूछो ही मत। भाई पेट्रोल पंप पहुंच गया, पेट्रोल डलवाएंगे बाइक में। पहले कट पर रोक देना आंटी जी। स्पीड है। हाँ स्पीड डालना। ठीक है ठीक है, स्पेशल जाके वो भी थैंक यू आंटी। मिठाई खिला के जाते खाली आदमी जानते। हाँ नहीं नहीं आंटी कोई नहीं, बस ठीक है। ऑनलाइन है, ये कार्ड है आंटी। वो कार्ड मिसिंग दे दे। वाईफाई है। हाँ हाँ ठीक है, काट लो आप मिठाई के पैसे। भाई लगभग 560, 5 लीटर देखो भाई, दिख रहा होगा आपको। बताओ कितना 100 रुपये फालतू काट लेना आंटी। राउंड में काटे। राउंड में कितने? ज़्यादा नहीं हो जाएगी आंटी मिठाई? ठीक है आंटी, खुश? थैंक यू। आंटी अच्छी थी यार, कोई बात नहीं, इतना तो कर ही सकता हूँ मैं। जब इतनी महंगी बाइक लेके आऊँ तो भाई 140 रुपये मेरा कुछ नहीं जा रहा। घर चलते हैं, भूख लग रही है, प्यास लग रही है। ओ भाई घर पहुंच गए अपने फाइनली। सलोनी भी आ गई, स्कूटी है खड़ी सलोनी की। अरे पार्किंग कितनी सड़ा रखी है लोगों ने भी। ये भाई शाबाश। चलो राम प्यारी जी, आपको चैन वैन से बांध दूँ मैं, अगर आप बुरा ना मानो तो चलो गाइज, इस ब्लॉग को यही एंड करते हैं। बाकी चैनल पे नए हो तो प्लीज़ डू सब्सक्राइब, लाइक द वीडियो एंड आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं कि भाई मैं क्या गलती कर रहा हूँ व्लॉग बनाने में। बाकी भाई ये छोटी सी चीज़ भाई बहुत ब्रूटल है। स्कॉर्पियन का सिर्फ स्लिप ऑन डला हुआ है और ये कोई कॉपी नहीं है, ये ओरिजिनल है।